अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। 2024 के न्यू प्रेस 92 एफएस ब्रीटा यूएसए के जो होते हैं पाकिस्तान में, इसकी जो प्रेस 2024 में चल रहा है यूएसए 92 एफएस ब्रीटा की, ये भी आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। और इसके साथ साथ जो 92 एफएस ब्रीटा की अच्छा क्वालिटी में कॉपी हो रहा है पाकिस्तान में, इसकी भी प्रेस आपके साथ शेयर कर रहा हूं। व्यूअर्स, अगर आप ये जानकारी चाहते हो तो इस पे हमने कंप्लीट वीडियो बनाया है। लिंक इस वीडियो की जो टाइटल है इसके साथ आपको शो होगा, उस पे क्लिक करें और ये सारा जानकारी इस वीडियो से आप हासिल कर सकता है। थैंक्स फॉर वाचिंग।